दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Realme C17 मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसका बैक ढक्कन खोल लें। बैक ढक्कन खोलने के लिए आपको उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो इस लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो देख लें और उससे तरीका सीख लें कि किस तरह हमने इसका बैक ढक्कन खोला था। बैक ढक्कन खोलने के बाद इसके पेज खोल लें। तो दोस्तों सारे पेज खोल लें, एक भी पेज बाकी ना रहे। पेज खोलने के बाद इसका सिम ट्रे निकाल लें। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका ये कवर खोल ले। तो दोस्तों सिम वाली जगह से आप नाखून घुसाओगे तो वो जगह थोड़ी नरम होती है, वहाँ से आपको रास्ता आसानी से मिल जाता है। उसके बाद इसका ये कवर हटा दे। उसके बाद ये ब्लैक कलर का जो कवर देख रहे हो, इसी में आपका लाउड स्पीकर होता है, तो इसको निकाल दे। लेकिन उससे पहले बैटरी को डिस्कनेक्ट कर दे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें आपका ये लाउड स्पीकर लगा होता है। तो आप ये पूरा ड्रम आपको बाज़ार से आसानी से मिल जाता है, ये लेके इसमें लगा ले। अगर इसमें आवाज़ स्लो जा रही हो तो इसको साफ़ करके लगा ले, अगर उससे भी ना हो तो फिर इसमें नया लगा ले। और उसके बाद बैटरी को कनेक्ट कर दे और इस पर ये कवर रख कर इसको थोड़ा सा ज़ोर दे दे। तो ये खुद ब खुद बैठ जाएगा, ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। और इसमें अक्सर छोटे बड़े पेच होते हैं, जहाँ से छोटे पेच निकाले थे वहाँ पर छोटे पेच लगा ले, और जहाँ से बड़े पेच निकाले थे वहाँ पर बड़े पेच लगा ले। और आखिर में इस पर चारों ओर से गम दे दे और इस पर बैक कवर रख कर इसको फिट कर दे। इस पर टेप या रबर बैंड लगा ले तो इससे ये मज़बूती से लग जाएगा।